हमारे संदीप भाई है भाई, मेरे गाड़ी का पैड चेंज कर रहे हैं, पूरा घस गया मेरा गाड़ी का पैड। ये उनके सेट है, ये उनका शॉप है भाई। बारिश में ज़्यादा होता है क्या, बारिश में ऐसा? मिट्टी अंदर घुस गया ना। अच्छा, इस जल्दी जल्दी लगा देना बॉस, है ना? वो नहीं लेगा रे, तुझे लेगा नहीं। ये उनका गैरेज है भाई, ये वाला। ये दूसरी बार चेंज कर रहा है बारिश में अपना पैड। ये महीने में, वो महीने में और ये महीने में 2 हो गया। आप दबा दो, ओके ना भाई? ठीक है। बारिश में ब्रेक पैड बहुत ख़राब हो जाता है, मट्टी चिकड़ घस घस के। ये महीने में 2 बार हो गया मेरा इस बार ब्रेक पैड।